أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سو اللہ تعالی کے حمد و ثنا کے بعد ڈیئر اسپائرنٹس دس از آصف شہزاد. سو ٹوڈے آور فرسٹ لیکچر فار دی پریپریشن آف لیکچرر ایجوکیشن اینڈ ہیڈ ماسٹر اینڈ ہیڈ منسٹرس. ڈیئر اسپائرنٹس آج انشاءاللہ ہم ایک نئی جو بک ہے اس کو سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, جو کہ ہے علمی کیپسول فار ایجوکیشن. تو یہ بک جو ہے ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, ٹھیک ہے, یہ ون لائنر ہے, ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ ہم اس کو بھی ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ کنٹینیو کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تاکہ آپ کی جو ایم سی کیوز کی پریپریشن ہے وہ اچھے سے ہو سکے, ٹھیک ہے. تو آج اس کا ہمارے پاس لیکچر نمبر ون ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو ہم سٹارٹ کرتے ہیں چیپٹر ون سے, ٹھیک ہے. فرسٹ پوائنٹ دیکھیں جی, ایم آف ایجوکیشن شوڈ بی ٹو پریپیئر دی اسٹوڈنٹ فار پریکٹیکل لائف, ٹھیک ہے. یعنی کہ ایم ایجوکیشن کا جو ایم ہے وہ کیا ہوتا ہے, یا ایجوکیشن کا ایم جو ہے وہ کیا ہونا چاہیے. تو ایجوکیشن کا ایم یہ ہونا چاہیے کہ وہ کسی بھی اسٹوڈنٹ کو, کسی بھی انڈیویجول کو پریکٹیکل لائف کے لیے پریپیئر کر سکے, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل ہم ایجوکیشن اس پرپز کے لیے حاصل کرتے ہیں کہ ہم ایک اچھے ڈاکٹر بن سکیں, ایک اچھے انجینئر بن سکیں, ایک اچھے انسان بن سکیں, ٹھیک ہے. ایجوکیشن جو ہوتی ہے یہ اوور آل ڈیولپمنٹ آف انڈیویجول ہوتی ہے, یہ انسان کی مورل ڈیولپمنٹ کرتی ہے, کریکٹر بلڈنگ کرتی ہے, سوشل ڈیولپمنٹ کرتی ہے, کلچرل ڈیولپمنٹ کرتی ہے, مینٹل ڈیولپمنٹ کرتی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ ایجوکیشن کے اندر آتی ہے, ٹھیک ہے. یعنی کہ مین جو پرپز ہے, مین جو ایم ہے ایجوکیشن کا, وہ یہ ہے کہ آپ کو جو ہے نا وہ پریکٹیکل لائف کے لیے پریپیئر کرے, تاکہ جب بھی آپ فیلڈ میں جائیں, جب بھی آپ سوسائٹی میں جائیں, تو آپ نیچرل انوائرمنٹ میں, نیچرل سیٹنگ میں جائیں, تو وہاں پہ آپ اپنی زندگی کو اچھے سے گزار سکیں, اچھے سے اپنی ایکٹیویٹی کو پرفارم کر سکیں, ٹھیک ہے. تو یہ ہوتا ہے جی ایجوکیشن کا پرپز, ٹھیک ہے. تو سیکنڈ پوائنٹ جو ہے ہمارا, یہ بیسیکلی جو ہے نا یہ مکس اپ ہے, یہ کچھ پوائنٹ جو ہے نا وہ ایجوکیشن کے حوالے سے جتنے بھی امپورٹنٹ پوائنٹ ہیں ان کو مکس کیا گیا ہے, ٹھیک ہے. تو سیکنڈ پوائنٹ ہمارے پاس ہے, وڈس ڈسپیچ از نون ایز میگنا کارٹا آف انڈین ایجوکیشن. یہ جو وڈ ڈسپیچ ہے, یہ ایک ہمارے پاس ایک ایکٹ پریزنٹ کیا گیا تھا, ٹھیک ہے. یہ پری پارٹیشن سے پہلے جو ہے انڈیا کے اندر اس کو پریزنٹ کیا گیا تھا, ٹھیک ہے. تو اس کو جو ہے وڈ ڈسپیچ جو ہے اس کو میگنا کارٹا آف انڈین ایجوکیشن جو ہے نا وہ کہا جاتا ہے, اور اس کو پریزنٹ کیا گیا تھا 1854 کے اندر, ٹھیک ہے. تو اس کو کب پریزنٹ کیا گیا تھا, ٹھیک ہے, تو 1854 کے اندر. یہ ایم سی کیوز آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ میگ وڈس ڈسپیچ جو ہے اس کو, اس کا ادر نام کیا ہے, یا اس کو کس نام سے کالن کیا جاتا ہے. تو یہ ہمارے پاس ہوتا ہے جی میگنا کارٹا آف انڈیا, ٹھیک ہے. تو تھرڈ پوائنٹ دیکھیں جی, وڈ ڈسپیچ واز این ایکٹ آف 1854 امپلیمنٹڈ بائی برٹش رولر ڈیورنگ پری انڈیپینڈنس انڈیا, ٹھیک ہے. یہ وڈ ڈسپیچ جو ہے یہ ایک ایکٹ تھا, ٹھیک ہے, جس کو 1854 میں جو برٹش رولر تھے انہوں نے پری انڈیپینڈنس انڈیا پہ اس کو امپلیمنٹ کیا تھا 1854 کے اندر, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ فور پوائنٹ دیکھیں, دی ڈسپیچ واز پریزنٹڈ بائی سر چارلس وڈ ٹو دی ڈائریکٹر آف دی برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی, ٹھیک ہے. یہ جو ایکٹ تھا یہ اس نے پاس کیا تھا, پریزنٹ کیا تھا ہمارے پاس, یہ جو ایسٹ انڈیا کمپنی اس کے ڈائریکٹر تھے. آپ کو پتا ہے ایسٹ انڈیا کمپنی جو ہے وہ 1600 میں جو ہے نا وہ سب کانٹیننٹ انڈیا کے اندر آئی تھی, ٹھیک ہے. تو یہ انگریز جو ہیں یہ تجارت کی غرض سے آئے, تو پھر یہاں کا جو گورنمنٹ کا سسٹم ہے انہوں نے تھوڑا ویک جو ہے نا ان کو پایا, تو وہاں پہ پھر انہوں نے آہستہ آہستہ قبضہ کرنا اسٹارٹ کر دیا, ٹھیک ہے. تو بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو یہ جو وڈ ڈسپیچ ہے یہ ایک پرسن تھا, ٹھیک ہے, جس کا نام تھا سر چارلس وڈز, ٹھیک ہے. تو یہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے ڈائریکٹر تھے, انہوں نے 1854 کے اندر جو ہے ایک ایکٹ جو ہے اس کو پریزنٹ کیا تھا, ٹھیک ہے. وڈز واز سیکرٹری آف اسٹیٹ فار انڈیا ایٹ دیٹ ٹائم, ٹھیک ہے.
ये वुड्स जो है ना, ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की पोस्ट पे था जब इसने यानी कि 1854 के अंदर ये जो एक्ट है इसको प्रेजेंट किया। ठीक है, सो मैग्ना कार्टा इज अ लैटिन टर्म। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एमसीक्यूज भी पूछा जा सकता है कि ये जो हमारे पास मैग्ना कार्टा है ये कौन सी लैंग्वेज का वर्ड है। तो ये हमारे पास लैटिन लैंग्वेज की टर्म है। ठीक है, विच स्टैंड फॉर ग्रेट चार्टर। ठीक है, यानी जिसका मतलब होता है ग्रेट चार्टर, एक अजीम बड़ा चार्टर जिसको कहते हैं। ठीक है, मीनिंग्स अ ग्रेट पेपर, यानी जिसका मतलब होता है बहुत बड़ा पेपर या अजीम पेपर। आल्सो नाउन एज मैग्ना कार्टा लिबर्टियम। ठीक है, लिबर्टियम भी इसको कहा जाता है और इसको मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। मीनिंग ग्रेट चार्टर ऑफ फ्रीडम, यानी कि इसका जो मैग्ना कार्टा है इसका मतलब ये होता है कि बहुत बड़ा चार्ट या बहुत बड़ा पेपर जो है वो फ्रीडम के लिए जो लिखा गया है उसको मैग्ना कार्टा ऑफ इंडिया कहा जाता है। ठीक है, इट इज एन इंग्लिश लीगल चार्टर ओरिजिनली इशूड एट रैमन डेवे जून 15 1215। मैग्ना कार्टा वाज इनिशिएटेड बाय द सब्जेक्ट ऑफ किंग जॉन ऑफ इंग्लैंड। ठीक है, अच्छा यहाँ पे एक और जो है ना, वो ओरिजिनली अगर इसकी बात करें, ये जो हमारे पास मैग्ना कार्टा है, ठीक है, ये इट इज इंग्लिश लीगल चार्टर। ठीक है, ये इंग्लिश का, ये ब्रिटिश का एक लीगल चार्टर था जो कि उन्होंने जो है ना वो इंडिया की तरफ भेजा था, और ये हमारे पास जो सर चार्ल्स वुड हैं इन्होंने इसको प्रेजेंट किया था। ठीक है, तो इसके बाद ये है कि ओरिजिनली ये जो चार्टर है इसको इशू किया गया था, ठीक है, एट रायमंड, रायमंड एक स्पेस है वहाँ पे। ठीक है, 15 जून 1215 में मैग्ना कार्टा वाज इनिशिएटेड बाय द सब्जेक्ट ऑफ जोन, किंग जोन ऑफ इंग्लैंड। किंग जोन जो इंग्लैंड के किंग हैं बेसिकली, उन्होंने इसको जो है ना वो यानी कि इम्प्लीमेंट करने का हुक्म दिया था, उन्होंने इसको बेसिकली जो है ना वो जारी किया था। ठीक है, तो सेकंड नंबर पे हम देखेंगे हमारे पास ये मैनेजमेंट के हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। ठीक है, तो उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। थ्योरी एक्स एंड थ्योरी वाई आर थ्योरीज ऑफ ह्यूमन मोटिवेशन एंड मैनेजमेंट। ठीक है, ये जो ह्यूमन मोटिवेशन या मैनेजमेंट की जो थ्योरी है ये हमारे पास मैकग्रेगर ने दी है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, थ्योरी एक्स में बेसिकली ये होता है कि जो डिसिप्लिन होता है वो स्ट्रिक्ट होता है, लोग जो एम्प्लॉय होते हैं वो दिलचस्पी से काम नहीं करते। ठीक है, तो वो यानी कि उनको जो है ना वो इंटरनली मोटिवेटेड नहीं होते, इंट्रिंसिक मोटिवेशन उनके अंदर मौजूद नहीं होती। लेकिन थ्योरी वाई जो होता है उसमें ये होता है कि जो एम्प्लॉय होते हैं वो इंट्रिंसिक मोटिवेशन होते हैं, उसके उसके अंदर जो सुपरवाइजर होता है वो एज ए कोऑपरेटिव काम करता है, एज ए कोवर्कर काम करता है। तो ये जो थ्योरी वाई है इसमें जो एम्प्लॉय होते हैं वो सेल्फ मोटिवेटेड होते हैं, सेल्फ डायरेक्टेड होते हैं, उनको किसी भी लालच की ज़रूरत नहीं होती। ठीक है, तो सिक्स नंबर देखेंगे, थ्योरी एक्स एंड थ्योरी वाई आर थ्योरीज ऑफ ह्यूमन मोटिवेशन एंड मैनेजमेंट। ठीक है, सो सेवन्थ पॉइंट देखेंगे, थ्योरी एक्स एंड थ्योरी वाई आर वर्क क्रिएटेड एंड डेवलप्ड बाय डगलस मैकग्रेगर इन 1960। ठीक है, ये एमसीक्यूज भी हो सकता है पूछा जाए कि ये जो थ्योरी एक्स और थ्योरी वाई है ये इसको किसने प्रेजेंट किया है। तो ये हमारे पास डगलस मैकग्रेगर्स हैं, इन्होंने 1960 के अंदर इसको प्रेजेंट किया। ठीक है, एमसीक्यूज नंबर 8 देखें जी, मैकग्रेगर टर्म द टू मॉडल एज थ्योरी एक्स विच स्ट्रेस द इम्पोर्टेंस ऑफ स्ट्रिक्ट ऑफ सुपरविजन एंड एक्सटर्नल रिवार्ड्स एंड पेनल्टीज। ठीक है, पेनल्टीज इज रिक्वायर्ड। ठीक है, यानी कि ये जो हमारे पास थ्योरी एक्स है ये स्ट्रिक्ट होती है, ये स्ट्रेस होती है इसमें। ठीक है, इसमें स्ट्रिक्ट सुपरवाइजर होता है और एक्सटर्नली रिवार्ड या पेनल्टीज वगैरह दी जाती है किसी भी इंडिविजुअल को या किसी भी एम्प्लॉय को। फॉर एग्जाम्पल, कोई इंसान फैक्ट्री में काम कर रहा है तो उसको उसका जो इन्वायरमेंट होता है वो बहुत ज़्यादा सख्त होता है, और फिर उसको जो है ना वो सैलरी भी मिलती है, और अगर फिर वो ड्यूटी पे नहीं जाता या कोई चीज़ उससे जो है ना वो
तोड़ फोड़ का शिकार हो जाता है तो उसको हर्जाना भी भरना पड़ता है, पेनल्टीज भी उसे लगती हैं। उसके बाद ही हमारे पास थ्योरी वाई है, विच हाईलाइट्स दी मोटिवेटिंग रूल ऑफ जॉब सेटिस्फेक्शन एंड अलाउ स्कोप फॉर वर्कर अप्रोच टास्क क्रिएटिविटी। ठीक है, यानी कि जो थ्योरी वाई होती है इसमें ये होता है कि स्टूडेंट सॉरी जो एम्प्लॉय होते हैं वो सेल्फ मोटिवेटेड होते हैं, वो सेटिस्फाई होते हैं अपनी जॉब से। ठीक है, और फिर इससे वो क्या करते हैं, जो एम्प्लॉय होते हैं उनके अंदर क्रिएटिविटी पैदा होती है। ठीक है, तो 9th नंबर पे देखें जी, थ्योरी एक्स कंसीडर दैट ऑन दी होल वर्कर डिसलाइक देयर वर्क एंड हैव लिटल इनहेरेंट मोटिवेशन टू परफॉर्म वेल। ठीक है, जो थ्योरी एक्स है वो कहती है कि जो हमारे पास वर्कर होते हैं, जो एम्प्लॉय होते हैं, वो काम को पसंद नहीं करते, लेकिन देयर वर्क एंड हैड लिटल इनहेरेंट, और उनको थोड़ी सी अगर मोटिवेशन दे दी जाए तो वो काम को अच्छे से परफॉर्म करना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, तो इसके बाद ये हमारे पास जो थ्योरी वाई है वो कहती है, थ्योरी वाई इज बेस्ड ऑन द बिलीफ दैट गिवन अप्रोप्रिएट वर्किंग कंडीशन मोस्ट पीपल परफॉर्म वेल। ठीक है, वेल इसमें ये होता है कि सारे लोग अपना काम ईमानदारी से एनएसटी से अच्छे से कर रहे होते हैं, हर चीज को टर्म्स एंड कंडीशन के अकॉर्डिंग कर रहे होते हैं, क्योंकि वो सेल्फ मोटिवेटेड होते हैं, सेल्फ डायरेक्टेड होते हैं, उनको किसी रिवार्ड या पनिशमेंट की जरूरत नहीं होती। ठीक है, वो सेल्फ डायरेक्टेड होते हैं, सेल्फ मोटिवेटेड होते हैं, और इंट्रिंसिक मोटिवेशन उनके अंदर मौजूद होती है। ठीक है, चलें जी, इसके बाद हमारे पास 11th नंबर एमसीक्यू जो उसको देख लेते हैं, पी ओ एस डी सी ओ आर पोस्ट कार्ब इज एन एक्रोनिम वाइडली यूज इन द फील्ड ऑफ मैनेजमेंट एंड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। यानी ये जो पोस्ट कार्ब है इसका वर्ड जो है, इसलिए जो एक्रोनिम है ये मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत ज्यादा यूज किया जाता है, दैट रिफ्लेक्ट द क्लासिकल क्लासिक व्यू ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड मैनेजमेंट। ठीक है, जो कि हमें एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट की एक एक ओवरव्यू देता है, एक पिक्चर प्रोवाइड करता है। ठीक है, सो 12th नंबर एमसीक्यू देखें जी, द एक्रोनिम ऑफ पोस्ट कार्ब, ठीक है, स्टैंड फॉर पी फॉर प्लानिंग, ओ फॉर ऑर्गेनाइजिंग, एंड एस फॉर स्टॉपिंग, एंड डी फॉर डायरेक्टिंग, एंड ओ फॉर सी फॉर कोऑर्डिनेटिंग, एंड आर ओ ओ फॉर ऑफ, एंड आर फॉर रिपोर्टिंग, एंड बी फॉर बजटिंग। ठीक है, ये इसके जो है ना वो कीवर्ड है, तो उसको आपने माइंड में रखना है, इसको मेमोराइज करना है। ठीक है, सो इसके बाद ही हमारे पास 13 नंबर पे आता है, पोस्ट कार्ब वॉज फार्मुलेटेड बाई लूथर गैलिक एंड लैंडल ओरविक। लैंडल ओरविक एंड लूथर गैलिक ने इसको प्रेजेंट किया है इन देयर 1937 के अंदर। ये हमारे पास दो एजुकेशनिस्ट हैं जिन्होंने इसको प्रेजेंट किया है। ठीक है, एक लूथर गैलिक है और दूसरा लैंडल ओरविक है। ठीक है, 1937 के अंदर पेपर ऑन एडमिनिस्ट्रेशन मैनेजमेंट थ्योरी। ठीक है, उन्होंने एक एडमिनिस्ट्रेशन मैनेजमेंट थ्योरी दी थी, उसके अंदर जो है ना वो उसको लिखा है। ठीक है, इसके बाद ये 14 पॉइंट देखिए हमारे पास, अंजमन हिमायतुल इस्लाम एसोसिएटेड फॉर द सर्विस ऑफ इस्लाम। यानी कि इसको अंजमन हिमायतुल इस्लाम जो है इसको इस्लाम की जो सर्विसेज हैं उसके अकॉर्डिंग इसको एसोसिएट किया जाता है, उससे एसोसिएट किया जाता है। वाज फाउंडेड इन लाहौर ऑन 24 सितंबर 1884 इन अ मॉस्क नोन एज मस्जिद बक्कन। ठीक है, जिसको मस्जिद बक्कन का नाम जो है ना वो दिया जाता है। ठीक है, इनसाइड मोची गेट, ये कहाँ पे मौजूद है, ये मोची गेट एक स्पेस का नाम है, मोची गेट लाहौर बाई खलीफा हमीदुद्दीन। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है बार बार कि ये जो अंजमन हिमायतुल इस्लाम है इसको बेसिकली इसका जो कंसेप्ट है वो किसने दिया था। ठीक है, तो ये जी हमारे पास हैं जनाब खलीफा हमीदुद्दीन साहब, इन्होंने ये जो हमारे पास अंजमन हिमायतुल इस्लाम है इसका कंसेप्ट दिया था। ठीक है, तो जस्ट अ मिनट, इसमें
थोड़ा सा न्यूमेरिकल वैल्यूज जो है ना वो आगे पीछे हो गई हैं, उसको हम करेक्शन कर लेते हैं। ठीक जी, हम अंजुमन हिमायतुल इस्लाम जो है इसके बारे में बात कर रहे थे। इसकी जो सन है, इसका जो प्रेजेंटिंग ईयर है या इस्टेब्लिश ईयर है वो बहुत ज़्यादा, या फाउंडेड ईयर है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, 24 सितंबर 1884 में इसको बनाया गया था, इस्टेब्लिश किया गया था, फाउंड किया गया था। ठीक है, और इसके जो फाउंडर हैं वो है खलीफा हमीदुद्दीन। ठीक है, सो विच इज़ द मोस्ट पावरफुल एंड एक्सपेंसिव कंप्यूटर। ठीक है, मोस्ट पावरफुल और एंड मोस्ट एक्सपेंसिव कंप्यूटर जो है वो कौन सा होता है? ठीक है, उसको सुपर कंप्यूटर कहते हैं। ठीक है, ये वेदर फॉरकास्टिंग के लिए यूज़ होता है। ठीक है, या फिर बाकी जो इंटरनेट होता है उन चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, उसके बाद ये 16 पॉइंट देखें, विच करिकुलम इज इम्फसाइज फॉर प्राइमरी क्लास, यानी प्राइमरी क्लास के लिए कौन सा करिकुलम जो है ना वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इम्फसाइज करता है? वो हमारे पास होता है इंटीग्रेटेड करिकुलम। तो इंटीग्रेटेड करिकुलम के हवाले से मैं आपको बताऊं तो इंटीग्रेटेड करिकुलम बेसिकली दो या दो से ज़्यादा बुक्स जो है ना उसको कंबाइन करके एक ही जो बुक है उसके अंदर जो है ना वो कंपाइल किया जाता है, उसके अंदर रखा जाता है ताकि स्टूडेंट का जो बस्ता लोड है उसको कम किया जा सके। ठीक है, और स्टूडेंट जो है ना वो इजीली इनको जो है ना वो स्कूल में मदरसा में ले जा सके। इसको इंटीग्रेटेड करिकुलम कहा जाता है। ठीक है, जब यानी कि दो या दो से ज़्यादा सब्जेक्ट को एक ही बुक के अंदर कंबाइन कर दिया जाए तो ये हमारे पास होता है इंटीग्रेटेड करिकुलम। ठीक है, तो ये जी आज हमारे पास फर्स्ट लेक्चर है। ठीक है, इल्मी कैप्सूल जो है हमारे पास, इल्मी कैप्सूल फॉर एजुकेशन, तो इसको आप देखिएगा। अगर कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो तो वो आप मेरे से पूछ सकते हैं। अपना ख्याल रखें आप। अल्लाह हाफिज़।